हमारे पास में था आईफोन 12। बेसिकली ये फ़ोन एक शॉपकीपर से आया हुआ था। उनका कहना था कि फ़ोन है वाटर डैमेज। मैंने फ़ोन तो बना लिया था। ये सिर्फ एक टेस्टर होता है जिसमें मैं चेक करो फ़ोन चालू हुआ है कि नहीं। चेक करने में चालू तो हो गया था। ये टेस्टर होता है। फिर जब एक बार टेस्ट हो गया, मैंने देख लिया कि फ़ोन सब चालू हो गया, तो इसको फिर मशीन पे जॉइन करते हैं। ये हीटर होता है, इस पर भी ये फ़ोन एक्चुअली जॉइन हो रहा है। जॉइन होने के बाद में फिर ये फ़ोन अपनी हाउसिंग में जाएगा, जिसको बॉडी भी बोलते हैं। सब कुछ ठीक होने के बाद में मालूम पड़ा कि फ़ोन टेम्परेचर का लोगो शो पॉपअप कर रहा है। फिर मैंने फिर से हाउसिंग निकाला, चेक किया तो यहाँ पे वाटर डैमेज था। बेसिकली ये वाइब्रेशन का कनेक्टर है। तो इसको भी क्लीन किया, चेंज किया, और फ़ोन फिर फाइनली एकदम परफेक्टली चल रहा है। अगर आप भी अपना फ़ोन बनाना चाहें तो कांटेक्ट कीजिए 7666263015।